क्योंकि आपको पता है मौसम चेंज हो रहा है, और जब मौसम चेंज हो तो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, रेशा, केरा, गला दर्द ये आम बीमारी हो जाती है एलर्जी की वजह से। जब तक बारिश नहीं होगी तब तक जो है ना ये गले के अमराज ठीक नहीं हो। तो मैं आपको एक ऐसा कावा बता देता हूँ, एक ऐसी रेमेडी बता देता हूँ कि अगर आप उसका इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो आप नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, रेशा, केरा इन चीज़ों से महफूज रहेंगे, हत्ता कि बुखार से भी आप महफूज रहेंगे। तो बाज़ औक़ात क्या होता है कि सर दर्द शुरू हो जाता है, हवा चलती है हल्की सी तो सर में पेन होना शुरू हो जाता है। इन सब चीज़ों से आपको छुटकारा मिले। आपने क्या करना है, आपने 1 कप नीम गर्म पानी का ले लेना है। उसके अंदर आपने आधा चम्मच डालना है सुंड पाउडर का, जो अदरक पाउडर जिसे हम कहते हैं, आधा चम्मच इसका डाल देना है। और आधा चम्मच आपने इसके अंदर शामिल करना है खालिस हल्दी। कोशिश किया करें हल्दी खुद पीस लें या उस बंदे से परचेज करें जो हल्दी खुद पीसता हो। आधा चम्मच आपने शामिल कर लेना इसके अंदर हल्दी का। 2 चीज़ें डाल ली। तीसरे नंबर पे आपने ले लेना खालिस शहद। 2 चम्मच आपने इसके अंदर शहद शामिल करना है, क्योंकि शहद जो होता है वो सर्दी के मौसम में इससे बेहतर कोई ग़िज़ा नहीं हो सकती। 2 चम्मच आपने इसके अंदर शहद शामिल करने हैं। शहद शामिल करने के बाद इसे आपने अच्छी तरह मिक्स कर देना। 1-2 मिनट इसे अच्छी तरह हिलाएंगे तो ये ना मिक्स हो जाएगा। मिक्स करने के बाद आपने इसे स्टीम कर देना। 2 से 3 मिनट के लिए आपने इसके ऊपर कोई चीज़ रख देनी है, इसे ढक देना। जैसे आप इसे ढक के रखेंगे तो ये स्टीम हो गया। 2 से 3 मिनट के बाद आपने फिर इसे मिक्स करना है और पी लेना है। रोज़ाना सुबह शाम 2 टाइम ज़रूर इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला गले के अमराज, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, रेशा, केरा, गले का दर्द करना, आवाज़ का बैठ जाना, इंशाल्लाह ताला इन चीज़ों से आपको निजात मिलना शुरू होगी। जज़ाकुमुल्लाह।